मेरा बेटा हीरो था और वो हीरो ही रहेगा। क्या हुआ अगर वक्त ने उसे विलन बना दिया तो? वक्त का क्या है, वक्त तो बदलता ही रहता है। मेरा बेटा हीरो था और वो हीरो ही रहेगा। क्या हुआ अगर वक्त ने उसे विलन बना दिया तो? वक्त का क्या है, वक्त तो बदलता ही रहता है।